वेलकम टू बैक माई मिनी ब्लॉग वीडियो दोस्तों। तो हम अभी आ चुके हैं अपने किचन में। थोड़ा मेरा तबीयत ख़राब है, अभी जुकाम हो चुका है और थोड़ा खांसी है, बुखार भी है हल्का हल्का। तो खांसी बहुत ज़्यादा है, तो अभी हम जा रहे हैं चाय बनाने के लिए। अदरक, मरीच और इलायची का चाय बनाऊंगा लाल। थोड़ा पीता हूँ, देखता हूँ आराम रहता है कि नहीं। तो दोस्तों हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा चाय पत्ती। अभी अपने डाल देंगे अदरक है, मरीच है। इसको धीमी आंच पर पकाएंगे जब तक न इसमें उबाल आ जाए। उबाल आ चुका है दोस्तों। अब हमारा ये चाय बनकर तैयार है। अब इसको बंद करते हैं, फिर पीते हैं। देखते हैं खांसी ठीक हो जाता है कि नहीं। सपोर्ट करें अपने भाई को। ये अपना देख लीजिए, ये हमारा किचन है। तो हमारा सब्सक्राइबर 50 जल्दी से जल्दी पूरा करा दीजिए, ताकि हम भी यूट्यूब पर लाइव आ चुके हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के बाद। तब तक के लिए टाटा बाय बाय, धन्यवाद।